बेल आइकन को जरूर दे आप। भाई फाइनली हमें जगह मिल गया है और उस जगह में चलते हैं यार। बहुत प्यारा भी है भाई उस जगह में। पेड़ है, पेड़ के नीचे में बैठेंगे हम, क्योंकि अभी धूप थोड़ा ज़्यादा है। क्योंकि निकलने में आज हमको बहुत देर लेट हो गया है, क्योंकि अभी बज गया है 12:30 और बहुत तेज धूप है भाई आज। बाकी इधर हम बैठेंगे, इधर देख सकते हैं यार बहुत प्यारा भाई। लाइन से पूरा पेड़ है इधर, पूरा जो पेड़ दिख रहा है आपको पूरा लाइन से है ये। बस थोड़ा गाय वगैरह है यहाँ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। और इधर चलते हैं, देख लो यार। वाओ, सच में वाव है भाई। वाओ नहीं, एक नंबर है। हाँ सच में बहुत प्यारा, देख सकते हो। और ऐसा लग रहा है जैसे कि हम पूरा एकदम जंगल में जा रहे हैं, लेकिन जंगल तो नहीं है। हैं? ये जंगल है? नहीं वैसे जंगल जंगल नहीं होता ना। हाँ। ये पेड़ पौधे है ना, हाँ। नहीं उगते ना, जंगल है। इसको उगाया गया है बेटा जी। यहाँ पर लगा आ रहा हो झाड़ू, क्योंकि सफाई थोड़ी ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा गंदगी देख सकते हो, बहुत गंदगी, इग्नोर करना उसको। बाकी आ रहा हो झाड़ू लगा रहा है और अपनी थार यहाँ पर खड़ी कर दिए हैं। देख लो यार क्या नज़ारा है भाई। बाकी आपको पूरे को पूरा दिखाता हूँ, पूरा चारों तरफ नज़ारा, पूरा पेड़ पौधा है। ये जो है रोड है, ये मेन रोड। बस थोड़ा गाड़ी वगैरह का आवाज़ आएगा, हारने का उसको इग्नोर करना भाई। बाकी बहुत अच्छी जगह है यार, ये देख सकते हैं। ये कुछ ऐसा है कि ये पौधा जो लगाते हैं ना, जो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ क्या है। बाकी आपको कुछ अगर समझ आए तो मुझे कमेंट में बताना आप। बाकी ये लगाया हुआ पौधा है, क्योंकि एकदम लाइन से देख सकते हो। पूरा इधर भी पूरा लाइन से है, इधर भी पूरा लाइन से है, बीच में हम खड़े हैं। बहुत ही प्यारा भाई, बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा है। हुआ भाई सफाई? नहीं हुआ? हाँ बस अब थक जाओगे, सफाई नहीं हो पाएगा, बहुत गंदगी है यहाँ। थका नहीं हो? चलो ठीक है फिर रहने दो। दोस्तों मैं हूं निखिल, आप सब कैसे हैं दोस्तों? आप सबका स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों आज का दिन है संडे, और आप सभी को तो मालूम है कि संडे को हम थोड़ा बहुत छोटा मोटा कैंप कर ही लेते हैं। एक नए व्यू, नई जगह, एक तो बहुत प्यारी जगह के साथ। और हर बार तो कुछ नई जगह लेके आते हैं। बाकी तो इस जगह में आया, बहुत अच्छा आपको दिखाई दिया, आप देख ही लोगे जगह को। बाकी बहुत प्यारा जगह भाई, बहुत ही अच्छा जगह है यहाँ पर। बस ये है कि यहाँ पे रोड है, ये रोड पे थोड़ा इग्नोर करना, क्योंकि यहाँ बहुत बड़ी बड़ी गाड़ी चल, देख सकते हो ट्रक वगैरह चल रहा है। यहाँ पर हार्न वगैरह का आवाज़ आएगा, उसको थोड़ा सा इग्नोर करना भाई, क्योंकि हम गुजर रहे थे यहाँ से। यहाँ ये जगह बहुत अच्छा लगा, पेड़ पौधा अच्छा लगा, यहाँ पर थोड़ा ठंडी भी है, तो हम यहाँ पर रुक गए हैं और यहाँ पर करेंगे आज हम छोटा सा कैंप। बाकी मैं साथ आ रहा हूँ, ठीक है? तो आज आ रहा और मैं हम कर रहे हैं यहाँ पर छोटे से गेम करेंगे हम। तो दोस्तों मेरे वीडियो में अगर नए होंगे तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबाई देना, क्योंकि हम जो भी हम वीडियो बनाए सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों फिर फटाफट से हम अपना सामान निकालते हैं, और यहाँ हम कुछ बनाएंगे नहीं। क्या करेंगे आ रहा? बना करके लाए। आ रहा कि मम्मी हमको बना के दी है, आज हमें बनाने वाले नहीं है। यहाँ पर हम बना के जो लेके आके आए हैं उससे हम खाएँगे, और इस जगह के साथ खाएँगे और आनंद लेंगे इस जगह का। हमारे साथ वीडियो साथ पूरा बने रहना, आपको भी आनंद दिलाएंगे। दोस्तों फिर हम फटाफट से अपना सामान निकाल लेते हैं और शुरू करते हैं आज के यहाँ का कैंपिंग, है ना भाई? कुछ बोलना चाहेंगे क्या आप? नो? चलो ठीक है, आ रहा अभी कुछ नहीं बोलेगा, बाद में बोलेगा। जरूर दबाना और कमेंट में बताना कि आज आ रहा थोड़ा शांत है, ठीक है ना? हाँ, क्योंकि आ रहा को मैं समझा करके लाया हूँ, फिर बड़ा हो गया थोड़ा, देख सकते हो पहले वीडियो और अभी में बड़ा हो गया भाई आ रहा हूँ, क्योंकि 3 महीने से आ रहा को लेके नहीं आया था मैं। थोड़ा ठीक नहीं बोला क्या? चलो तो फिर फटाफट से हम सामान अपना निकालते हैं और शुरू करते हैं आज के हम यहाँ पर छोटा सा गेम जो करते हैं हम, डे गेम, तो शुरू करते हैं। हम टाइम लैप्स का मजा लो और हम फटाफट से अपना निकालते हैं सामान।
दोस्तों आज का हमारा जो छोटा सा डे कैंपिंग था हम यहीं समाप्त करते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर देख लो आरव क्या कर रहा है, क्या कर रहे हो भाई उधर? आग जलाने की तैयारी। आग अभी मत जलाओ बेटा जी, यहाँ पर क्यों? देख लो यहाँ पर आरव क्या किया है यहाँ पर। वहाँ पे आग जलाने। ये सभी इसको आरव बनाया ना, इकट्ठा किया है। क्या उधर कहाँ? आग जलाने की। तो क्या आग ना बैठो। ठीक है दोस्तों, आग हम तो जलाएंगे नहीं, यहाँ पर आरव जलाने दूंगा नहीं मैं। और मेरी वीडियो अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, और अपने दोस्त में शेयर कर ही देना। चलो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम।